हेलो गाइस, तो कैसे हो? आज न्यू वीडियो होने वाली है क्रेट ओपनिंग के ऊपर, जो कि नई बाइक आई है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक और शेयर कर देना। तो पहले वीडियो को शुरू करते, लेट्स गो। तो हम आज जो नई बाइक आई है उसकी क्रेट ओपनिंग करेंगे और देखते हैं आप उनको कितने टाइम में मिलेगी वो बाइक। पैंथम बाइक पहले 60 से ओपन करेंगे अपन। बाइक मस्त बड़ी अच्छी स्किन है और ये पेंट फालतू का दिया है सामान। देखते चलो, टैप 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 और 540 में कैंसिल करते और 60 का खोलते पहले और देखते क्या मिलता है। बाइक आ जा और सिल्वर पेगमेंट 10, क्या बोलेंगे यार। चलो 60 से अभी 540 यूसी का करते राइट ओपन। और भाई पेंट मिला, ये नट बोल्ट और बाइक मिल गए। ओ भाई ओपी, लिटरली बाइक मिल गई फर्स्ट ट्राई में, फर्स्ट पिन और एक मटेरियल मिल गया। और एक बार घुमा के देखेंगे अपन, पहले बाइक देख लेते हैं कैसी है। मॉडिफाई करके देखते, ये कलर विलर चेंज कर सकते हैं अपन। लेवल 7 की बहुत हार्ड है। ये हैंडल का और एक बार खोल के देखते, फिर अपन स्पिन करेंगे। जो नया स्पिन आया ना वो करेंगे। एक बार खोल के देखेंगे, देखते क्या मिलेगा ना, सिर्फ टट्टी रहेगा शायद से। और ये क्या स्क्रैप कतई कट गया अपन का। अरे बाप रे, एक मटेरियल दे देते यार। 2 मटेरियल मिलता तो लेवल 2 का कर सकते थे अपन। 10 यूसी का पहले खोलते हैं और 10 यूसी में वाह कॉइन मिल गया। नशेड़ी पबजी मोबाइल, ये आउटफिट मिलना चाहिए यार, मैथिक वाला। कॉइन स्क्रैप फिर से स्क्रैप। ले भाई स्क्रैप ही दे रहे हैं। ओ भाई कॉइन, फिर से स्क्रैप और पैन की स्किन मिल गई है यार। कतई जहर पैन की स्किन है यार, मैथिक आउटफिट दे देते। और इसमें 15 स्पिन ओपन किया, प्रीमियम दे दिए। अभी 320 यूसी बचा है, देखते पहले क्या क्या मिला अपन को। स्क्रैप क्लासिक के खोल देंगे हम लोग पूरा। क्लासिक स्क्रैप में कुछ नहीं मिलता। और ये पैन की स्किन देख लो पहले, ये 3 दिन के लिए मिला था अपन को पहले जब डाउनलोड किया था तब। ये की मटेरियल है, ये 5 स्क्रैप ले लेते पहले, रिडीम कर लेते और प्रीमियम के 2 बचे वो खोल देंगे अपन और देखेंगे क्या टट्टी चीज़ मिलता है कि अच्छा चीज़। पहले वो
कॉइन से ले लेंगे अपन। 8 कॉइन है उसका, ये 5 लेंगे और वो 6 नहीं 4 ले लेंगे, 4 या 3 ले लेंगे, 3 ले लेंगे। इन्वेंटरी में जाएंगे, कंबाइन करेंगे और 2 बचे वो प्रीमियम वाले, उसमें खोलेंगे, देखता है क्या मिलेगा। भाई गॉगल नहीं देना चाहिए, हेलमेट और बैकपैक की स्किन मैन चाहिए अपन को। हेलमेट और बैकपैक, हेलमेट और बैकपैक। आजा भाई, क्या मिल रहा है। और ये टोपी, टट्टी सी टोपी दे दी सालों ने, हिजड़े की औलाद पबजी वालों, कुछ अच्छा दो। और मेरे को सर्दी बहुत हुआ है। कस्टम भी होने वाली है और 100 सब्सक्राइबर पे एक रॉयल पास गिव अवे भी होने वाला है। वाह भाई, गॉगल दे दिए क्या यार। और गाइस 100 सब्सक्राइबर पे एक रॉयल पास गिव अवे होने वाला है और उसके लिए कस्टम रूम रहेगा। जो जीता सोलो में उसको एक जन को मिलेगा। ये बॉक्स में भी सप्लाई है ये, वाह। और एक क्रेट कूपन खोल देंगे अपन क्लासिक का। क्लासिक में ऐसे भी कुछ मिलता नहीं अपन को। क्लासिक नल्ला है, नल्ले नल्ले। क्या निकल रहा है भाई, सिल्वर फ्रेगमेंट दे रहे हो? नहीं, स्टिकर दे दिया भाई, गांड में चिपका लो अपने। सिल्वर फ्रेगमेंट ये भी चिपका लो। अब क्या, सब खत्म हो गया भाई। एक बार 60 यूसी का देख लेते, कुछ अच्छा सा सामान मिल गया तो ठीक है। पूरा ख़त्म करेंगे यूसी, 2000 का 2000। अब वो ही घुमा लेते। टोपी, चश्मा, ये गॉगल, चुतिया जैसा गॉगल, चुत मारी गई। पहले गाड़ी मॉडिफाई करके देखते कैसा है, क्या कितना लगता है यार। और 2 मटेरियल चाहिए थे और पेंट। अपने लेवल 2 की गाड़ी हो जाती थी। कहता स्कैम, 2 मटेरियल मिल जाते तो। ये सिर्फ कलर चेंज कर सकते हैं अपन, ब्लैक वाला कलर रखेंगे। ब्लैक या देखते कौन सा कलर सूट होता है। ब्लैक वाला सूट हो रहा है, ब्लैक वाला सूट हो रहा है यार। ब्लैक वाला ही रखेंगे अपन। कैंसिल यार, ब्लैक। ये कलर सूट ही नहीं हो रहे यार, दिखते कैसा दिख रहा है। ग्रीन भी कुछ नहीं मैच हो रहा है सिर्फ। ब्लैक वाला ही कलर चूज करेंगे अपन। कैसे करते हैं यार ये ब्लैक वाला। चलो ब्लैक वाला ही कर देंगे। मॉडिफाई, ये हो गया हमारा ब्लैक कलर मॉडिफाई। और देखेंगे और क्या क्या ओपन कर सकते हो करेंगे ओपन। पूरा यूसी गवा देंगे अपन। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो यार। उनको 100 सब्सक्राइबर करने और गिव अवे भी आएगा 100 सब्सक्राइबर पे। और सोलो मैच रहेगा, वो भी एयर एंगल। एक टट्टी सा चीज़ दे दिया, फिर से खोलते। तो इसमें तो कुछ मिलने वाला तो नहीं है,
हमें पता है, हमें पबजी वाले काटने वाले। अच्छा था, फिर से पकड़ दे दिया यार, गांड में डाल के घुमा दूँ। हाँ भाई, सॉरी गाइस, गाली मिली दे रहा हूँ, इसके लिए सॉरी। क्या करें, देते ही नहीं पबजी वाले ज़्यादा कुछ। तभी भी मेरे पास है, पर जो छोटे छोटे जो स्क्रैप कूपन से खोलते उनको कुछ मिलता नहीं घंटा में। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी, और ऐसे ही वीडियो पे आते रहो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो यार, 100 करने हैं अब उनको सब्सक्राइबर। 20 सब्सक्राइबर हो चुके हैं और बढ़ाएंगे। चलो, बाय बाय।